देखो कितना बारिश के मौसम में आज कितना है तापमान डिग्री ये पूरा बरसात के मौसम में देखिए बारिश आज पड़पड़ पड़ी इतना पड़ रहा है कि मत पूछिए। ये हटा रहा हूँ पूरा आंगन में पानी गिर देख रहे हैं। पूरा पानी भरा है भाई साहब, क्या करें। घर भी भींगा हुआ है, पूरा पानी ही पानी पूरा इतना कचरा जाम हो गया कि पानी साफ होता है घर में। कहाँ पास होता है तो कचरा फूल है घर। पहली बार बारिश हुआ है इसमें कचरा रहते चप्पल खुल गया यार। ये है घर के आंगन से पानी निकल नहीं रहा है दूसरे कभी तो नहीं निकलता है। बारिश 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 कितना बारिश हो रहा है। चलो हम बात करते हैं आज की वीडियो, पूरा लोकेशन गांव को दिखाते हैं कि कितना बारिश हुआ है। भाई साहब आज के मौसम में हम बात करते हैं कि इतना जोरदार बारिश की पूरा पोखरा भर गया है। पूरा गांव में घूम रहा हूँ, देखिए ब्लॉक जो पीछे दिख रहा है सामने दिख रहा है, लोकेशन ही पीछे की तरह दिख रहा है। ब्लॉग जो बना रहे हैं वीडियो बना रहे थे यूट्यूब से बारिश हो रही है। अपना बारिश हो रही है ना पूरा एक ही हर लगा लो। हाँ हर लगा खड़ा कर दो। जब देखोगी खबर का पानी की जरूर यार बार पानी हो रही है। पानी सही बात यार बड़ी देखिए गांव के बारिश में पूरा आज मैं गमी घूम रहा हूँ।
सब बैठा है मेरा भाई दोस्त, कोई नहीं। पूरा गली मोहल्ला में पानी पड़ रहा है, क्योंकि आज के जोरदार बारिश के गरज के कारण यहाँ तो देखिए हमारा पानी के लोकेशन के बारे में देखिए घूम रहा है ना, तो देखिए पूरा पहरा लगा हुआ है। आज इस ट्रैक्टर से हम खेत जोतवाएंगे, लग चुका है, लेकिन जा रहे हैं हम खेत की तरफ और बात करते हैं मौसम के बारे में। तो अभी जा रहे हैं नीचे की ओर, देख रहे हैं इधर जा रहे हैं, सामने की ओर देख सकते हैं। और मोबाइल भी बोला आज मौसम बड़ा बेमान है। ये मेरा विष्णु का नाम है, देख लीजिए सामने जो दिख रहा है, और ये लोकेशन किसी की ओर, तो देखिए देखिए जो पानी का लहर जो दिख रहा है कि नहीं, तो पूरा पानी है, मेरा नीचे की तरफ आ गए। इनकी रे आया तो पीछे की तरफ दिख रहा है पहाड़ी का ट्रैक्टर की है। आज भी मेरा लोकेशन से मोबाइल भी घूम चुका है। पहुंच गया मैं दुकान, थोड़ा स्टॉप नंबर है यार मोबाइल में दिखावे।